وسلم على رسول الكريم أما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود و سلام پڑھیے صلوات و سلام علی سیدی یا رسول اللہ وعلى آله و اصحابہ یا اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اس کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام کی سعادت حاصل کرنے کے بعد یہ دعا ہے کہ پروردگار عالم ہماری محافل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. کل انشاءاللہ عزیز فجر کی نماز کے بعد عظیم الشان یہی محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں رات مزید ہوگی، جس میں خصوصی کتاب پیر طریقت رہبر شریعت حضرت علامہ مولانا پیر محمد اسلم رضوی صاحب مدظلہ میرا شریف والے تو پیر صاحب تشریف لائیں گے اور انشاءاللہ وہ کتاب پڑھ پائیں گے. کل جمعہ المبارک پہ ٹھیک سبق 1 بجے انشاءاللہ عزیز گفتگو شروع ہو جائے گی. پچھلے جمعہ جہاں بے ترتیب کو چھوڑا تھا وہیں سے ہم انشاءاللہ موضوع کو آگے لے کر چلیں گے. اللہ تعالیٰ جب کوئی انعام عطا کرے تو اس انعام کا شکر کیا ہے اور اس شکر کا طریقہ کیا ہے؟ آج جو 2-3 دن سے سوال کے بارے میں میں بتا رہا تھا اس کا جواب بھی آج میں عرض کروں گا. نعمت پر اظہار نعمت کرنا یہ تو اللہ تعالی کا حکم ہے کہ اگر کوئی انعام ملے تحدیث نعمت کے لیے لوگوں کو بتایا جائے کہ یہ انعام اللہ تعالی نے مجھ پر کیا ہے، بلکہ اس کے برعکس ایک لفظ ہے کفرانِ نعمت، یعنی نعمت کا انکار کرنا. نعمت کے انکار میں 2-3 چیزیں آتی ہیں. ایک یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نعمت عطا فرمائی ہے لیکن اس نعمت کا اظہار ہی نہیں کرتا. اللہ نے اچھا خاصا مال و دولت سے نوازا ہے لیکن کپڑے جو ہے پھٹے پڑانے پہنتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس پر بڑی کرم نوازی کی ہے لیکن وہ قسم خوشی کی زندگی ایسے لگتا ہے جیسے اس سے زیادہ نہیں بھی کوئی نہیں. یہ بھی کفرانِ نعمت ہے. یہ کیا ہے؟ کفرانِ نعمت میں سے ایک ہے کہ اللہ نے دیا ہو اور وہ دکھائے ایسے جیسے کچھ بھی نہیں ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نعمت عطا کی ہو اور اس نعمت کو اس طرح سے استعمال نہ کرے جس طرح اس کا استعمال بنتا ہے. یہ بھی کفرانِ نعمت ہوتا ہے. آنکھ ہے آنکھوں کا غلط استعمال کرے، زبان ہے زبان کا غلط استعمال کرے، عقل ہے عقل کا غلط استعمال کرے. آپ جانتے ہیں کہ کفار کو
जो कहा है ना ये भूखे हैं, बहरे हैं, अंधे हैं, तो वो क्यों कहा है? इसलिए कहा है कि उनका सही इस्तेमाल नहीं है उनके पास, वो उसको उन्होंने आंखें तो उनके पास थी लेकिन रुखे मुस्तफा को पहचाना नहीं है, तो वो आंखें अंधी ही आंखें हो सकती है जो मुस्तफा को देख कर कायमा न मर सके। ये आंखों का कसूर है। आपकी सुहानी सुहानी प्यारी प्यारी गुफ्तगू सुने और उन्हें कलमा नसीब ही ना हो तो वो कान बहरे कान ही है। तो इसी तरह अगर नेमत का सही इस्तेमाल ना हो तो ये भी कुरान में नेमत है, नाशुक्री है। और शुक्र ये है कि नेमत को बहने की उसी तरह इस्तेमाल किया जाए जिस तरह उसको इस्तेमाल करना चाहिए या जो उससे काम लेना चाहिए वो काम किया जाए। शुक्र का ही तरीका ही है। शुक्र का एक तरीका ये भी है कि उस नेमत का तज़किरा किया जाए। मुझे ये नेमत अल्लाह ने अता फरमाई है, ये अता फरमाई है, ये अता फरमाई है। शुक्र का एक तरीका ये है कि जिसने नेमत अता फरमाई है फिर उसकी बारगाह में सजदा गेज हो जाए, या अल्लाह तेरा शुक्र है तूने मुझे ये नेमत अता फरमाई है। और फिर हर दौर के अंदर नेमत के शुक्र करने के तरीके बदलते रहे हैं, यानी जदीद दौर आता रहा तो हर दौर में मसलन मिसाल के तौर पर मैं जदीद दौर की एक ही मिसाल दूंगा। सोशल मीडिया का दौर है, फेसबुक का दौर है, ट्विटर व्हाट्सएप का दौर है। तो अब खुशी मनाने का तरीका ये है कि आप अपने फेसबुक अकाउंट पर, व्हाट्सएप पर, ईमो पर, अपने तमाम सोशल जितने भी आईडीज हैं उन पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विरासत के तस्करे करें। ये भी एक शुक्र का तरीका है, जदीद तरीका। आप देखते हैं कि ये जो झंडियां लगाई जाती हैं या ये जो गलियां सजाई जाती हैं, ये जो लाइटिंग की जाती है, ये अपने दौर के साथ साथ चलाने का तरीका बदलता रहा है। आने वाले दौर में और तो तेजी आ जाएगी, लेकिन हमने इसमें ख्याल इस बात का रखना है वो ये है कि हमारा कोई काम ऐसा ना हो, हमारा कोई काम ऐसा ना हो जो खराब इशारा है। अब एक और मिसाल दूंगा, मसलन आप विलादत मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का इजहार सोशल मीडिया पे करना चाह रहे हैं तो साथ एक औरत की तस्वीर लगाकर साथ तशरीफ मिलादुल नबी लिखकर आप शेयर करें तो आप कहेंगे ये मिलाद शरीफ की खुशी है, मैं पोस्ट को शेयर कर रहा हूँ, आप सुना का काम कर रहे हैं। आप क्या कर रहे हैं? ये गुनाह का काम है। ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत पर खुशी नहीं है बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात का इनकार है। इसका मतलब ये हुआ कि आपके विलादत पर जश्न के जो अंदाज है वो सिर्फ वही हम इख्तियार कर सकते हैं जो कुरान और हदीस के खिलाफ ना हो। मसलन शरीयत ने कभी ये कहा है कि रास्ता रोक दिया जाए, रुकावट पैदा की जाए? मना किया है इस चीज से कि तुम लोगों के लिए मुश्किलात पैदा ना करो। बल्कि पुराने दौर में क्योंकि इतना ज्यादा अच्छा फ्लश सिस्टम नहीं होता था, बाथ सिस्टम नहीं होता था, टॉयलेट्स ऐसे नहीं होते थे, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ा फरमा दिया कि जहां गुजरगार हो वहां पे किसी ने पेशाब नहीं करना, गुजरने वाले को तकलीफ होती है उससे। और गुजरगार ऐसी होनी चाहिए जो हर आम और खास के लिए हो। एक है सिक्योरिटी की बुनियाद पर कुछ देर के लिए एक रास्ते को महफूज करना, ये और चीज है। मसलन हमारी मस्जिद में दरवाजे हैं, ये दोनों दरवाजों से आते जाते हैं। अगर कोई बड़ा प्रोग्राम हो और यहाँ पे दोनों दरवाजों पे लोग खड़े हो जाए और हर आने वाले को पहले देख लें, चेक कर लें, दरवाजे से गुजार लें और फिर मस्जिद के अंदर आने दें,
ये है हिफाजत के लिए इंतजाम, ये और माना है इसका। लेकिन अगर रास्तों को रोक दिया जाए, वो शरीयत मुतहरा जो रास्तों को खोलने का हुक्म देती है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के फरमाने निशान का मफहूम है कि अगर रास्ते में कोई चीर पड़ी मिल जाए तो उसको उठाकर कोई रास्ते से एक तरफ कर दे, अल्लाह ताला उसको भी सदके का सवाब अता फरमाएगा, उसको भी अल्लाह ताला सदके का। लेकिन अगर जहां से लोगों ने गुजरना है आधा रास्ता या पूरे का पूरा रास्ता कनात लगाकर रोक लिया है और वहां पे बॉर्डर बनाए हैं, ये मैं तकरीबन हर साल ही कहता हूँ। इस वक्त पर मुझे एक दोस्त ने भी सवाल कर दिया, तो वो चाह रहे थे जुमे में बयान करो, जुमे में मेरे पास इतना वक्त नहीं होगा कि मैं ये बता सकूं, तो आपको पैगाम दे देता हूँ। कोई जरूरी है पूरी दुनिया तक मेरी आवाज पहुंचे, जितने तक पहुंचे अगर आप फोन कर ले तो यही काफी है। वो जो बार बनाते हैं रास्ते में, आप अपने बच्चों की उसमें हौसला अफजाई करते हैं, आप वो बच्चों को कुरान पाक के लिए पढ़ाते हैं। मैं आज सोच रहा था, हमने अल्हम्दुलिल्लाह महाफिल का इंतकाल किया है, ये बहुत खैर की बात है, लेकिन आप जानते हैं आज नौवां दिन है, हमने कुरान पाक को पढ़ा नहीं है जो रोजाना पढ़ते हैं, ऐसी है ना। बहुत अच्छी बात है, महाफिल हमने ये करनी करनी है। ये था कि अगर हम उसका इंतजाम करते तो हमारा वक्त और ज्यादा लगता था, सावधान है हम सारे मसरूफ हैं आप भी, तो उसका मुतबादल बाद में देख के हम ना कर सके। लेकिन मैं इससे भी अगला सवाल ये करता हूँ, वो जो रोजाना बैठ के कुरान पाक पढ़ते थे उनमें से कितने हैं जो अब कुरान पाक पढ़ रहे हैं, वो तो हम रोजाना पढ़ते थे, वो आपने अपने आप से सवाल करते। मैं भी तो देखता हूँ ना कि हम सारे जगह सीख लेकर खाते खाते बाहर चले जाते हैं, लेकिन वो पुराने बात को आप नहीं पढ़ रहे जो हम रोजाना पढ़ते थे, ऐसे ही है ना। तो कहने का मतलब ये है कि वो महाफिल, वो तरीका जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत पर हमें अपनाना चाहिए, वो हमें अपनाना चाहिए। अब आप हौसला अफजाई करते हैं उन बच्चों की, रसूल अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने ये जो भालू है इन ये एक बुतनुमा ही होते हैं, और हमारी सबसे बड़ी मुसीबत ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना कि जिस घर के अंदर तस्वीर है वहां रहमत के फरिश्ते नहीं आते, हमारे हर बच्चे का सूट तस्वीर वाला है, कार्टून बने हुए हैं, हमने भालू लेके दिए हुए हैं, तो आप मुझे बताएं वहां तावीज क्या काम करेगी, जहां अल्लाह की रहमत आने ही है, यहाँ किसी की दुआ क्या काम करेगी, जहां घर के अंदर अल्लाह के फरिश्तों ने और रहमत के फरिश्तों ने नहीं आना, तो उस घर के अंदर भी लड़ाई होगी, बाप माँ बाप को गालियां पड़ेगी, बच्चे नाफरमान होंगे, घर के अंदर जो है ना बुराई ही बुराई होगी, जब रहमत के फरिश्ते ही नहीं है तो फिर घर के अंदर क्या है। तो वही भालू उठाकर, वो छोटे छोटे बुत उठाकर एक मॉडल बना दिया जाता है, और वो मॉडल बनाकर वहां रास्ते बना दिए हैं, छोटी सी पहाड़ी बना दी है, बना ले पहाड़ी बना ले रास्ते बना ले, आप उस पर झंडा लगा ले कुछ कर ले, लेकिन क्या ये तरीका ठीक है? दो गलत है इसमें काम, बल्कि तीन है। एक गलत काम ये है कि रास्ता रोका है, दूसरा गलत काम ये है कि उसके अंदर बुत रखे हैं, और तीसरा उसमें गलत काम ये है कि उस पर जो पैसे खर्च किए हैं वो फजूल खर्च किए हैं, और उसमें चौथा गलत काम ये है वक्त को जाया किया है। ना इस्लाम वक्त जाया करने का हुक्म देता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जिसके दो दिन ऐसे गुजरते हैं वो खसारे में है, मोमिन का हर आने वाला दिन पहले दिन से बेहतर होता है। तो हमने रास्ते रोक लिए और हम अपने बच्चों को भी ना रोक सके। मुझे याद है शायद पिछले साल की बात है, तो मैं यहाँ से ये वाला हमारा जो रास्ता सीधा जाता है ना ये मोहम्मदी बस से लेकर, तो यहाँ मैं पता नहीं वहां
भी करके क्या था या क्या था। तो वहां से मैं वापस जब आ रहा तो वो बच्चों ने बनाया हुआ था, तो मैंने वहां लोग जो उनकी सरपस्ती कर रहे थे तो उनको मैंने कहा कि यार इससे एक तो रास्ता हो गया है, उसका ये कौन सा विलास लेकर लिखा है। पता नहीं मैं जानता था या नहीं जानता था, उसकी मोहब्बत के साथ मुझे ये कहा चाला पड़ता है। ठीक है, अब मैं मोहब्बत इसलिए कह रहा हूँ कि अच्छे काम के लोगों से मुख्तलिफ बातें सुननी पड़ती है, उन्होंने कहा आपका काम करता हूँ। पता नहीं कौन था वो, हो सकता है आपके पास अगर कोई सोच रहे थे अपना काम कर सीएनजी करना है तो करते नहीं आप। फकीर का काम होता है सुधार लाना, अमल करवाना, हमारा काम नहीं होता। मुझे बर्दाश्त जी की गलियों में एक आवाज सुनाई दे रही है, एक बुजुर्ग थे जो ये कहते थे लोगों अल्लाह की नाफरमानी छोड़ दो, अल्लाह का अजाब आ रहा है, अल्लाह की नाफरमानी छोड़ दो। सारे से कहते थे पागल आदमी है, ये दीवाना है। हाँ फिर ऐसे हुआ कि हलाकों का आया और उसने हर चीज को हरा के रख दिया और तहो बाजा कर दिया। इस्लामी तारीख की सबसे बड़ी तब्दीली ये हुई कि उसने सारे का सारा जितना भी साइंसी उलूम थे, तबी उलूम थे, उन पर लिखी गई किताबें वो सारी की सारी जला के राख कर दी। लोग उसी चस्ता लेना हो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिलाद मनाने का ऐसा तरीका जिससे दूसरों को तकलीफ होती है वो ठीक नहीं है। किस तरह से अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। अब यहाँ एक मैं जिम्मेदारी आप भी लगाऊंगा, आप उस पर अमल करें या ना करें मुझे इससे कोई सरोकार नहीं है। वो ये है कि आपके घर के करीब, आपकी गली में, आपके बच्चों में से कोई ऐसा तरीका अपनाना चाहे जो गैर शरीयत है उसको रोके जरूर। अच्छे तरीके से लड़ाई करने की जरूरत नहीं है। मैं भी जो आपको बता रहा हूँ आपसे लड़ तो नहीं रहा, अच्छे अंदाज से बता रहा हूँ और खैर का ये विषय अच्छे तरीके से करनी चाहिए। प्यार से उनको, उनके वालिदैन को बुला ले, किसी न किसी ताल्लुकदार को साथ दे ले जो उनका हया करता हो तो उसको साथ मिला ले, या ऐसे करें कि ये हम ना करें, ये तो हमारा तरीका नहीं है मुसलमानों का, हमें ऐसे नहीं करना चाहिए। चले हम अपने बच्चों को महफिल में खुद लेके जाते हैं, इनको कुरान पढ़ाते हैं, इससे बड़ा विलास भी और क्या है। सबसे बड़ा विलास भी ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पे आप अमल करने सबसे बड़ा विलास भी ये है। आपका जाहिर और बातिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की नुमाइंदगी कर रहा हो, सबसे बड़ा विलास भी पर शुक्र ये है। मैंने आपसे कहा ना शुक्र एक ये है कि इंसान उसी तरह का होता है जिस तरह का उसको होना चाहिए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसान को जिस तरह का बनाना चाह रहे थे वैसे बन रहे, तो ये मिलाद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी है, यही शुक्र है। और फिर आप देखते हैं कि हम मिलाद शरीफ पर अपने दो बातें, मेरा एक बात ये है कि मैं इस्लाम भी करता हूँ, उसमें जो कोई अच्छा काम है तो उसकी उसको अप्रिशिएट भी करता हूँ। यानी ऐसा नहीं है कि आप तरकीब करने लग जाए जो अच्छे काम है उनको भी गलत साबित कर दे, ये दुरुस्त तरीका नहीं होता। हम अपनी गलियों को सजाते हैं, सजाना चाहिए। हम अपने घरों को सजाते हैं, सजाना चाहिए। मैं आपसे कहूंगा कि आप सारे लोग जितने बैठे हैं, आप सारे के सारे लोग अपने घरों को गुसल दें, खुद अच्छे तरीके से गुसल करें, साफ सुथरे कपड़े पहने। ये जो सफाई है ना, तो हुर शाकरुल ईमान, ये भी तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के पास आदत पर ऐसा होना चाहिए। हमारे घरों की सफाई नहीं है, दीवारों के ऊपर हमने लाइटिंग जरूर कर ली है। तो एक तरीका ये भी है, अपने घरों को साफ करें, अपने आप को साफ सुथरा करें, सजाएं अपने घर को, सजाएं, लाइटिंग करें, खूबसूरत झंडा लगाएं। और मैं इस हालाते हालात को मद्देनजर रखते हुए आपसे ये कहूंगा कि आप खैर उमूर औसत तो हाथ के तहत मिलाद शरीफ मनाएं। खैर उमूर औसत तो हाथ का मतलब ये होता है
कि म्याना रवि के साथ म्याना रवि ये होती है कि जितनी अल्लाह ताला ने आपको सकत दी है उतना ही आप खर्च का खजान करें, क्योंकि ये फर्ज और वाजिब तो है नहीं कि आप फर्ज और वाजिबात को छोड़ दें और उनको अपनाएं। फर्ज तो नमाज है, फर्ज तो रोजा है, फर्ज तो जकात है, जकात अदा ना करें लेकिन लाखों रुपए लगा दें, उससे बेहतर ये है कि नियत बिला शरीफ की कर लें लेकिन पहले जकात अदा कर लें, नमाजी बन जाए, तो यही खैर की बात है। तो मैं आपकी बात की अर्ज करता हूँ, बहुत सारी चीजें हैं जो इस पर मैं गुफ्तगू कर सकता हूँ। अब ये सोशल मीडिया पे जा रहा है, नेड़े नेड़े से सारे दांत का मेरे खिलाफ हो गए, वो एक मेरा शकील था वो भी मेरे खिलाफ ही हो गया, मुझे इससे कोई परवाह नहीं है, रब जलाल की इज्जत की कसम है मुझे इसकी परवाह नहीं है, मैं खैर की बात करता रहूंगा, खैर की बात आप तक पहुंचाता रहूंगा। नाथ खानों में मशहूर हो गया, तुम्हारी नसल ना जाएगी फिर मैं शाह साहब पढ़ के लिए मैं नहीं पढ़ने दूंगा, मुझे तो बहुत ज्यादा तकलीफ होती है कि मशहूर नाथ खानों को जब आप पैसे देते हैं, अभी इस बच्चे ने नाश की पढ़ी एक मतलब भी नहीं उठाया, गलत नाश की पढ़ चुकी थी उन्हें, इसका ज्यादा हक बनता है, ये आपके इदारे में रहता है, आपके बच्चों को पढ़ाता है, वो बच्चा अल्लाह ना चाहे तो मार करता है। अभी यहाँ पे बाहर कैबिन हो जाए तो कुर्बानी वाले लाखों रुपए उसके ऊपर लगा देंगे, ठीक है। ये बातें अभी मैंने करनी नहीं है, मैं अपने मौजू की तरफ ही आता हूँ, ये बड़ा तलख किस्म का मौजू है और हक में आने की उसकी सौची भी नहीं होती, ये याद रखिएगा। बिलाल शरीफ का वो तरीका अपनाए जो कुरान और सुन्नत जिसकी इजाजत देता है, आप अपनी गलियों के अंदर लाखों रुपए लगाकर उस बाजार को सजा दें और वहां पे शाम को मर्द भी आए और औरतें भी आए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी तालीमात को शाम के वक्त आपने अपने पांव पर रोक दिया, रोका था कि मर्द औरत का इकरार ना हो, तो वो शाम को होते हैं हमारे यहाँ कहीं पता नहीं कोई ऐसा बाजार सकता है कि जो कॉलोनी में एक बाजार में सजाते हैं लाखों रुपए लगाते हैं, उसी उसी गली के अंदर ऐसे घर भी मौजूद है जिनका शाम तक खाना बड़ी मुश्किल से बनता है, उसी गली में उसी गली में जहां लाखों रुपए कुछ दिन के लिए आपने लगाए हैं और उसी गली के अंदर कुछ घर ऐसे हैं वो अल्लाह की बारगाह में दुआ कर रहे होते हैं, या अल्लाह आज मजदूरी मिल जाए कि बच्चे भूखे रह जाते, और बच्चों की आंख कौन सुनेगा, कितने हैं मैं क्या, ये भी आशीन नहीं है, ये भी मिलाशी का एक हिस्सा है, मिलाशी का हिस्सा है, एहसास इंसानियत में तो मिलाशी है, विलादत मुस्तफा की खुशी है, रास्ता ना रोकना एहसास की एहसास इंसानियत है, अपने माल का अच्छी जगह पे खर्च करना एहसास इंसानियत है, एक तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया था। मिलाशी के वो तरीके अपनाएं जिन तरीकों के साथ अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात नजर आए, जिनके साथ मोहब्बत का इजहार करते हुए आप लोगों को पता चले कि वाकया ही यही मेरा शरीफ होता है। आप देखिए ना, हमें आज नौवा दिन है, हमने एक दिन महफिल जिक्र की है, एक दिन महफिल नात की है, मुझे दोस्त कह रहे थे फौरन मुझे मेरे एक मौजूद का फोन आ गया कि आज सवाल नहीं आया, कहीं नाते ही सुनिया, उन्होंने कहा यार इसकी दो वजह थी, एक वजह तो ये थी कि मैं चाह रहा था कि जो जो मुझे दोस्त कह रहे हैं उनकी नाश की पड़ी जाए, और दूसरा मैंने इसलिए ये मुहावरे जो नाते पढ़ाए हैं कि ये कहते हैं शाह साहब दाद के खिलाफ है, दाद के खिलाफ नहीं हो गए, फिर हमने कितने सारे अवतार में एक तिलावत होती है एक नात होती है, खुद ही मैं तकरीर कर लेता हूँ और हम दरूद सलाम पढ़ते हैं, लंगर शरीफ आता वर्ग आ जाता है, वो तकसीम कर दिया जाता है, इससे खूबसूरत और महफिल क्या होगी। मैंने फिर दो दिन तक का गले को रगड़ा लाया, मैंने कहा कल ला के ना पड़ा तुझी माशाल्लाह बड़े सुभान अल्लाह के ये काम भी परसों याद आ जाए कि एक बार ही भी नहीं तो ये कर लेते ना अल्लाह जो प्यारी को होगा देना को भी पता
سب ہے معراج شریف یہ ہے فطرتی طور پر جو خوشی ہے نا یہ کوئی رسم نہیں ہے معراج شریف کی بات آپ یاد رکھیے گا یہ ہمارا عقیدہ ہے یہ جو ہم معراج شریف کرتے ہیں یہ ہمارا عقیدہ ہے اور یہ جو معراج شریف بنانے کا طریقہ ہے ہم ہر وہ بنائیں گے جس سے قرآن و حدیث نے روکا اور جس سے منع کیا ہے وہ ہم بتائیں گے علماء کی ذمہ داری ہے مجھے بھی معلوم کہ یہ سلسلے زندگی کی ڈوری کب تک چل رہی ہے کب مر جائے کب سانس جو ہے نا وہ بند ہو جائے آج کل جو معراج شریف ہے یہ نصیحتیں ہیں آپ کو مرتضی والی تحریک کے ساتھ یہ بتانا بھی ضروری ہے آپ کو یہ ساری باتیں معراج شریف کا حصہ ہے کہ آپ کو بتایا جائے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین ہمیں کیا بتاتا ہے قرآن پاک کی تلاوت کریں روزے رکھیں کسی غریب کو کھانا کھلا دیں غریب تلاش کر کے کھانا کھلائے یہ جو تندرستی ہے نا یہ ختم ہو جائے آپ کی تندرستی کا حال ہے غریب تلاش کر اس کو کھانا کھلائے اتنی محبت سے کھانا کھلائے کہ اس کے دل سے دعا نکل جائے یا اللہ اس نے مجھے لقمہ دیا ہے مجھے بے بہار سے عطا فرما ہم نے وہ بناوٹ اختیار کر لی اپنے معاملات میں محفل کروانے کے بعد میں بھی کئی بار کئی کو پوچھنے اندر لیا کیسی ہوئی ہے بناوٹی عادت تھی اور کیا ہوتا ہے میں کہ بڑی بلے بلے بہت زبردست محفل کروائی ہمیں کیا ضرورت ہے کسی سے داد لینے کی بغیر داد کے اللہ کی بارگاہ میں خوشنودی کے لیے کچھ کرو نا تو وہ صحیح ہے پر یہ تلخ تلخ باتیں آپ بھول کیجئے گا اور ان پر عمل کیجئے گا یہ چھوٹے بچے جتنے بیٹھے ہیں ایک سب بچوں سے کہوں گا کہ جہاں پر وہ والد شرط بنائے جا رہے ہیں وہ آپ کے پاس جانے گی ٹھیک ہے بچوں آپ نے وہ جو والد بناتے ہیں جو کوئی دوست آپ کا بنا رہا اس کو آپ نے روکنا چھوٹے بچے بناتے ہیں یہ آپ کے لیے ہے اور بڑوں کے لیے یہ ہے کہ اپنے بچوں کی حوصلہ افزائی اس میں نہ کریں ان کو کی اور آپ نوجوان جتنے بھی سارے بیٹھے ہیں محلے میں میں اپنے میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا جہاں اہتمام ہوں وہاں ان سے کہیں کہ کسی عالم دین کو بلائیں اور وہ اچھی گفتگو کر دیں آپ کی سیرت بیان کر دیں کچھ اصلاحی باتیں کر دیں یہ مشورے ایک دوسرے کو اچھے اچھے دیا کریں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے پروردگار عالم ہماری اس محفل کو قبول و منظور فرمائے باقی دعوانا الحمدللہ رب العالمین